इधर आइए 1 मिनट के लिए। आप लोग गर्मियों में ये फूल का पौधा क्यों नहीं लगा रहे हैं? तो ये जो फूल का पौधा है ना, इसको हम लोग सीड से ग्रो कर सकते हैं या फिर नर्सरी से इसका सैपलिंग ला सकते हैं। तो हमने नर्सरी से इसका सैपलिंग परचेस किया है। पौधे को लगाने के कुछ दिन पहले हम क्या करते हैं कि मिट्टी को तैयार कर लेते हैं। तो मिट्टी इसके लिए जो हमने तैयार किया है उसमें लिया है 4 पार्ट मिट्टी, 2 पार्ट सैंड, 3 पार्ट कंपोस्ट, 1 पार्ट कोकोपीट। अगर आपके पास कोकोपीट नहीं है तो फिर आप मिट्टी को ही कोकोपीट की जगह पे और ले लीजिए, और अगर नीम खली है तो वो मिला दीजिए, और थोड़ा सा हम फंगीसाइड ऐड कर रहे हैं। अब इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद गमले में फिल करना है। इस पौधे के लिए आप 8 या फिर 10 इंच का गमला ले सकते हैं। उसके बाद पौधे को लगाने से पहले रूट बॉल के नीचे से हमें थोड़ा थोड़ा मिट्टी को चारों साइड से निकालना है। इससे क्या होगा कि रूट्स खुल जाएगा और नई मिट्टी में इजिली ग्रो होने लगेगा। पौधे को लगाने के बाद